दोस्तों आज हम एक सीलिंग फ़ैन के बारे में डिस्कस करेंगे। देख सकते हैं इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ये जो डिजाइन वाला सीलिंग फ़ैन आता है ना, ये ठीक है, थोड़ा भारी भी होता है और इसके अंदर दिक्कत ये आ रही है दोस्तों, जब हम इसको हाथ से घुमा रहे थे तो कोई दिक्कत नहीं थी। वोल्टेज पे भी अगर इसे बिना ब्लेड के हम चला रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है, कुछ दिक्कत नहीं है। और इसके बैरिंग की बात करें तो बैरिंग थोड़ी थोड़ी हल्की आवाज़ कर रहा है, बस बिल्कुल हल्की। देख सकते हैं, देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल हल्की आवाज़ कर रहा है। दोनों बैरिंग लगभग इतने ज़्यादा ख़राब नहीं है, थोड़े थोड़े ख़राब है। इसमें दोस्तों देखने को एक प्रॉब्लम मिली है, यहाँ पे देख सकते हैं। अभी मैंने इसको थोड़ा थोड़ा घिसा है हल्का हल्का, ये बीच से देख सकते हैं, बीच में इसमें गड्ढा हो गया, देख सकते हैं रोटर के अंदर। ओके, ध्यान से देखिए, रोटर के अंदर देख सकते हैं, मैं फोकस कर रहा हूँ। रोटर के अंदर आप ये निशान देख रहे हैं, ये स्टेटर के निशान है। ओके, और यहाँ से ये बीच में इसमें गड्ढा गड्ढा सा होता चला गया और इसमें देख सकते हैं कितनी ज़्यादा खरोंची आ रही है। अभी मैंने इसको थोड़ा एकसार किया है रेग मार्क से, ओके, रेती की मदद से। तो ये जो इसका हिस्सा होता है देख सकते हैं, देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम इसलिए आती है, ये जो इसका हिस्सा है यहाँ पे देख सकते हैं, बाकी भी इस पर पूरे पे पेंट हो रहा है, यहाँ पे पेंट नहीं हो रहा है। यहाँ का पेंट जो है वो हट चुका है, क्योंकि ये जो हिस्सा है वो यहाँ पे टच होके चला है। तो इस साइड का जब हम पंखे को स्टार्ट करते हैं तो टच होता है। इसकी हमने साफ्ट की जांच करी, साफ्ट की जांच करी तो पाया कि साफ्ट बिल्कुल ओके है, बिल्कुल भी नहीं घिस रही है, बेरिंग अच्छे से टाइट था इसमें। ओके, तो साफ्ट की ये कमी नहीं है। कई पंखों में तो साफ्ट कट जाती है तभी दिक्कत आती, लेकिन इसमें बेरिंग भी ठीक है और सॉफ्ट भी ठीक है, फिर भी ये हो रहा है ये प्रॉब्लम। लेकिन ब्लेड लगाने पे नहीं टच हो रहा है, लेकिन जब हम इस पर ब्लेड लगाते हैं हम, और जब इस पर लोड पड़ता है पंखे पे, जब चिपकने लगता है उसके बाद ये चिपकने लगता है। दोस्तों ये प्रॉब्लम अगर किसी पंखे में आ रही है तो सबसे पहले ये कि आप काम कर लीजिए, जहाँ जहाँ से टच हो रहा है वहाँ से पहले रेती से घिसिए, फिर उसके ऊपर जो है रेग मार्क ले लीजिए। रेग मार्क से आपको अच्छे से उसको साफ़ करना है, और अच्छे से साफ़ करने के बाद फिर क्या करना है आपको, उसके जो बेरिंग है उसमें थोड़ी बहुत भी अगर दिक्कत रह रही है, थोड़ी बहुत भी उसमें इस तरह से गैप दिख रहा है, हल्का बहुत भी, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा गैप भी इसमें अगर बेरिंग में दिखता है, आपको लगता है कि बेरिंग की वजह से ही हो रहा है, थोड़ा बहुत भी गड़बड़ लगे, तो प्लीज़ बेरिंग को भी आप बदल दीजिए। क्योंकि बेरिंग की जो गोलियां होती हैं वो घिस जाती हैं, और बेरिंग की गोलियां घिसने के बाद भी ये प्रॉब्लम आने लगती है। तो हमारे इस पंखे के अंदर जो प्रॉब्लम है उसका कारण दोस्तों यही हो सकता है कि हल्का हल्का जो है बेरिंग घिस चुका है, उस कारण से ये प्रॉब्लम हो रही है। ओके, बाकी इसकी साफ्ट वगैरह मैंने चेक करी है, बिल्कुल ओके है, और ऐसा भी नहीं था कि स्टेटर की पत्तियाँ ऊपर आ रही थी, ऐसा भी कुछ नहीं था। ठीक है, तो हम इसका जो सॉल्यूशन है इस तरह से करेंगे, इसके एक तो दोनों बेरिंग बदलेंगे, 6203 के बेरिंग निकले इसमें दोनों, तो इसके दोनों बेरिंग बदल देंगे, और यहाँ जहाँ जहाँ से टच हो रहा है वहाँ से रेग मार्क से अच्छे से साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद इसे फिट करेंगे। तो इस तरह से प्रॉब्लम जो है दोस्तों पूरी तरह से सोल्व हो जाती है। आपके पास भी इस तरह की पंखे में कोई प्रॉब्लम आए तो आप ये काम कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।